गाइस तो देखिए हमारे पास कौन सा गाड़ी है। चलो, अरे नहीं चल रहा है। चलो चलिए इसको फिर से चलाते हैं। अरे स्पीड में चलो यार। ये देखिए तो हमारा ये गाड़ी चल रहा है। चलो एक बार और चल कर दिखाओ। चलो, वाह वेरी नाइस, बहुत ही स्पीड से चल रहा है। वेरी नाइस। ओ नो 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 नो, इसको ये ठोक दिया है। चलिए इसको धक्का मार दिया। चलो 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 चलो, तुम चले जाओ यहाँ से, जाओ उधर उधर जाओ। नो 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 नो, तो गिर गया। चलिए इसको हम चलाते हैं। 1 2 3। वेरी नाइस। तो देखिए वो उधर चला गया। अरे रे रे रे, ये देखो इसमें क्या है। इसमें एलिफेंट लग रहा है। हाँ एलिफेंट है। चलिए इसको, चलो तुम उधर चले जाओ। अरे ये देखो यहाँ पर एक, ये तो ट्रक गिर गया है। इसको ट्रक में बालू लोड कर दो जेसीबी। चलो तुम इसको बालू लोड कर दो। चलिए हम इसमें बालू लोड करते हैं। चलो जेसीबी इसमें तुम बालू रखो। चलो जेसीबी तुम बालू लोड करो इसमें, जल्दी करो जल्दी। चलो चलिए इसमें बालू लोड कर दिया जेसीबी ने हमारा। अब चलो ट्रक तुम चलो। चलो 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 चलो, ये देखिए हमारा ट्रक चल रहा है, जाओ उधर। अरे ये देखो ये क्या है, ये कोई गाड़ी है। चलिए इसको हम जेसीबी की मदद से निकालते हैं। चलो जेसीबी इसका मदद करो। चलो चलो चलो। अरे देखो स्कॉर्पियो निकल गया। देखो स्कॉर्पियो, तुम इसको थैंक यू बोलो। थैंक यू जेसीबी, थैंक यू हमें निकालने के लिए। चलो अब तुम चले जाओ यहाँ से, जाओ। देखिए अरे ये देखो यहाँ पर एक और है ट्रक, ये बड़ा वाला ट्रक है। अरे ये देखो इसमें क्या लोड करके ले जा रहा है। ओ देखो ये पुलिस आ गया है, अभी तो नहीं जा पाओगे। चलो तुम फिर से इधर आ जाओ, नहीं तो पुलिस गाड़ी तुम्हें पकड़ लेंगे। चलो तुम इसे बाहर निकालो जेसीबी, तुम इसे बाहर निकालो। निकालो, निकल गया। देखिए ये कितना बढ़िया है, वेरी नाइस। देखिए वेरी नाइस, बहुत बढ़िया एकदम गाड़ी है। ओ नो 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 नो, ये तो फंस गया। देखिए इसका चाका फंस गया है, इसका चक्का है। तो चलो जेसीबी तुम इसे फिर से निकालो। नहीं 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 नहीं, हम नहीं निकालेंगे। ओ जेसीबी लग रहा है या अब गुस्सा हो गया है। चलो इससे मदद मांगते हैं। अरे तुम मदद करोगे इस गाड़ी का? हाँ चलिए हम मदद करते हैं। चलो तो निकाल दो इसे। चलिए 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 चलो निकल जाओ। 1 2 3, वेरी नाइस। देखिए हमारा गाड़ी इसको निकाल दिया है। देखिए अब चलो तुम इसे लेकर उधर चले जाओ। देखिए उधर चला गया हमारा गाड़ी। ये देखो यहाँ पर ये एक प्लेन है, ये देखो ये प्लेन, उड़ जाओ। ये देखिए उड़ रहा है हमारा प्लेन। चलो तुम इधर चले जाओ। अरे ये देखो यहाँ पर कितने सारे बसेस हैं, ये गुलाबी वाले बस को उठाते हैं। चलो बस, चलो तुम चले जाओ, नहीं तो फिर से गिर जाओगे, जाओ। अब ये देखो ये हमारे पास एक और बस है। चलिए इसको हम यहाँ पर चलाएंगे। चलो देखिए कितना बढ़िया से चल रहा है। ओह वेरी नाइस, वेरी गुड। ओ नो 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 नो, ये तो यहीं पर अभी तक है। जाओ तुम उधर चले जाओ, तुम भी बस के पास जाओ, चले जाओ। ओ नो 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 नो, ये हमारा ट्रक गिर गया है। चलो ट्रक तुम भी उधर चले जाओ। चलिए अरे रे रे रे, ये देखो हमारा आर्मी ट्रक इधर फंसा हुआ है। चलो जेसीबी इसका सहायता करो, इसका मदद करो। पुलिस कार को उधर डालते हैं। चलो आ जाओ, निकाल दो इसे। वो वेरी नाइस। देखिए ये हमारा आर्मी ट्रक निकल चुका है। आर्मी ट्रक अब तुम उधर चले जाओ, जाओ। ये देखो गाइस ये हमारा पुलिस कार, इस पुलिस कार ने बहुत मदद किया है। चलिए पुलिस कार आप भी उधर चले जाइए। देखिए उधर चला गया हमारा पुलिस कार। अब ये देखो हमारा जेसीबी कितना प्यारा सा है। अरे ये देखो इधर ही कौन सा गाड़ी गिरा हुआ है, ये तो मिल्क ट्रक है। चलो मिल्क ट्रक तुम इधर आ जाओ। अरे ये देखो इसको तो धक्का मार दिया इसने। चलो हम मिल्क ट्रक को इधर लाते हैं। चलो मिल्क ट्रक, अरे ये देखो फंस गया मिल्क ट्रक, ऐसा नहीं करना चाहिए था तुम्हें। चलो अब जेसीबी से मदद मांगना पड़ेगा। चलो जेसीबी इसको बाहर निकाल दो। चलो निकल गया हमारा मिल्क ट्रक। अब चलो उधर चले जाओ तुम भी, वरना फिर से फंस जाओगे, जाओ उधर। अब चलो ये देखो गाइस ये एक और है ट्रक, सॉरी सॉरी सॉरी, ये एक और बस। चलिए इसको फिर से चलाते हैं। चलो उधर चले जाओ। तो गाइस ये देखो ये क्या है, अरे ये लग रहा है हॉर्स है। चलो जेसीबी इसको भी बाहर निकालो। चलो जेसीबी, ओ हॉर्स, चलो उड़ जाओ उड़ जाओ उड़ जाओ, ओ जाओ उड़ जाओ उड़ जाओ।
ओ यस, वेरी नाइस। ये हॉर्स आ गया, देखिए। ओ नो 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 नो, ये तो जेसीबी गिर गया है। चलिए हम किससे मदद मांगे। अरे ये देखो, अभी तक किसको ये पकड़ा हुआ है। चलो इसे अब छोड़ दो, ये ठीक हो गया। जाओ तुम उधर चले जाओ। अब चलो, अब तुम जेसीबी का मदद कर दो। चलो आ जाओ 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 जाओ, इधर आ जाओ। अब जेसीबी को उठा दो इसको। वाह, वेरी नाइस। चलो तुम इसे उठाओ। ओ नो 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 नो, ये तो उठा ही नहीं पा रहा है। चलो ये बहुत बड़ा है जेसीबी। ओ नो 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 नो, इसको कैसे उठाएंगे हम। चलो तुम बढ़िया से एकदम कोशिश करो, तुम उठा दोगे। ये सबका मदद करता है, तुम इसका मदद करो। चलो ये देखो, उठ गया हमारा जेसीबी, वेरी नाइस। चलो जेसीबी तुम उधर चले जाओ। ये देखो, ये एक और बस वाइट कलर का। चलो इसको हम चलाएंगे। चलो पहले इसको हम बराबर कर लेते हैं। चलिए, वाह वेरी नाइस, ये तो बहुत बढ़िया चल रहा है। ओ नो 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 नो, ये तो फंस गया यहाँ मिट्टी में। चलो जेसीबी तुम इसको बाहर निकाल दो। 1 2 3 गो। ये देखिए हमारा बस निकल चुका है। चलो जेसीबी तुम इन सब के लिए बढ़िया से एक प्यारा सा रोड बना दो, ताकि ये सब ना फंसे और बढ़िया से चल सके। चलो ये देखिए गाइस, ये कितना बढ़िया एकदम रोड बना दिया है। और अब हम बस को चलाएंगे इस पर। चलो बस पहले इसको चलाएंगे। चलो ट्रक, अरे ये अच्छा नहीं लग रहा है, पहले तुम इसमें थोड़ा सा मिट्टी लोड कर दो। चलो मिट्टी लोड इसमें करते हैं। ये देखिए मिट्टी लोड हो गया है। अब चलो तुम चले जाओ। ये देखिए कितना बढ़िया चला गया। अरे अरे ये तो रोड को बिगाड़ दिया है। चलिए सड़क को बिगाड़ दिया है, तो फिर से इसे बनवाते हैं। चलो जेसीबी तुम फिर से बना दो इन सब के लिए। चलो ओ नो, ये तो खुद जेसीबी फंस गया। चलो बढ़िया से बनाओ। 1 2 3 गो। ये देखिए कितना बढ़िया जेसीबी ने रोड बनाया है। अब चलो अब, अरे ये बड़ा वाला गाड़ी के लिए बनाना पास चाहिए। ये देखो, ये तो आधा ही चक्का इसका आ रहा है। अच्छा चलिए इसको हम इधर रख देते हैं। और चलो जेसीबी तुम बढ़िया से बनाओ। 1, वाह वेरी नाइस। ये देखिए कितना बड़ा जेसीबी ने रोड बना दिया है। इसको भी बराबर कर दो जेसीबी। ये देखिए अब हमारा ये बड़ा वाला गाड़ी भी चलेगा, वेरी नाइस। ये देखिए, चलो एक बार और इसको हम चलाते हैं। 1 2 3 गो, वेरी नाइस। देखिए हमारे पास कितना सारा व्हीकल है। चलो नो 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 नो, ये तो धक्का मार देगा हॉर्स को। नो, गिर गया हॉर्स। चलो हॉर्स उठ जाओ, तुम भी चले जाओ उधर, वेरी नाइस। तो आज के लिए इतना ही, आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय, टाटा।